शिवपुरी जिले में लगातार हो रही बारिश से जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। वहीं बीती रात करेरा तहसील क्षेत्र के नंदपुर बालिशा गांव में एक घर पर आकाशीय बिजली गिरने से घर जमींदोज हो गया। वहीं घर के अंदर सो रहा एक व्यक्ति बिजली की चपेट में आने से घायल हो गया। वहीं घायल व्यक्ति को उसके परिजनों ने करेरा स्वास्थ्य केंद्र में भर्ती कराया है, जहां उसका इलाज जारी है। घायल व्यक्ति का नाम ओमकार लोधी बताया जा रहा है।